नमस्कार दर्शक बंधु गुड मॉर्निंग। आज जुलाई 7 तारिख। आज भिडियो रे आपण मान जानिया को पाइबे आज सकाळर 5टी गुरुत्वपूर्ण खबर। तेबे दर्शक बंधु कोन रहिछि खबर निहाती भाबरे जानिबा बास्ता पूर्वरु वीडियो को उटे लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करनथिले एबे ही सब्सक्राइब करी पाकरथिया बेल आइकन को दबाइ दियंतु। खबर नंबर 1 आसुछि आ एक लघुचाप आसंता 48 घंटा मध्ये रे पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर रे सृष्टि होबो घूर्णिबलय सक्रिय मौसुमी निम्नचाप रेखा रे एवं सामान्य लघुचाप रे प्रभाव रे वर्षार परिमाण बढ़िबो। आसंता 5 दिन जाय वर्षा निर्दिम छेचिबो। आसंता कालीठू राज्य रे अधिकांश अंचल रे अल्परु मध्यम वर्षा होबार संभावना रहिछि। विशेषकर दक्षिण उपकूल ओडिसा रे अधिक वर्षा होबार संभावना रहिछि। गजपति, गंजाम, पुरी, खोर्धा, नयगड़ा, नवरंगपुर, रायगड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी, कंधामाल, कलाहांडी, कटक, जगतसिंहपुर, जाजपुर, केउंझर, बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, मयूरभंज जिलार किछि अंचल रे प्रबल वर्षा होबार संभावना रहिछि। गुटे दुईटी स्थान रे प्रबलरु अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रहिछि बोली कहिछि पाणीपाग केन्द्र। खबर नंबर 2 केंद्र मोदी सरकार पुणी ଥରେ କ୍ଷମତାକୁ ଆସିବା ପରେ ଏବେ ଆସିବାକୁ ଯାଉଛି କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ବଜେଟ୍। ଆସନ୍ତା ଜୁଲାଇ 23 ରେ ଆସିବ କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ବଜେଟ୍। ଏହି ଦିନ ଲୋକସଭାରେ ବଜେଟ୍ ଉପସ୍ଥାପନ କରିବେ କେନ୍ଦ୍ର ଅର୍ଥମନ୍ତ୍ରୀ ନିର୍ମଳା ସୀତାରମଣ। ମିଳିଥିବା ସୂଚନା ମୁତାବକ 18ତମ ଲୋକସଭା ବଜେଟ୍ରେ ଅଧିବେଶନ ଜୁଲାଇ 22 ତାରିଖରୁ ଆରମ୍ଭ ହୋଇ ଅଗଷ୍ଟ 12 ତାରିଖ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଚାଲିବ। ଏନେଇ କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ କିରଣ ରିଜିଜୁ ଟ୍ୱିଟ୍ କରି ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି। ସୂଚନାଯୋଗ୍ୟ ଯେ କେନ୍ଦ୍ରରେ ପୁଣି ଥରେ କ୍ଷମତାକୁ ଆସିଛି ମୋଦି ସରକାର। ଆଉ ତୃତୀୟ ଥର ପାଇଁ କ୍ଷମତାକୁ ଆସିବା ପରେ ଏହା ହେବ ମୋଦି ସରକାରଙ୍କ ପ୍ରଥମ ବଜେଟ୍। ତେଣୁ ଏଥର ବଜେଟ୍ କେଉଁ विभाग को केते टंका घोषणा होईछि ता उपरे रहिछि समस्त को नजर। खबर नंबर 3 आसंता सोमवार राज्यर समस्त स्कूल कॉलेज बंद रहिबो। राज्य सरकार को तरफरु समस्त शिक्षानुष्ठान को बंद रखिबा पई निर्देश दिया जायछि। उच्च शिक्षा विभाग अधीनस्थ समस्त शिक्षानुष्ठान को सोमवार दिन पई छुट्टी भाबरे घोषणा करछन्ती राज्य सरकार। रथयात्रा पई राज्यर समस्त विश्वविद्यालय और महाविद्यालय एही दिन बंद रहिबो। विश्व प्रसिद्ध रथयात्रा पई 8 तारिख को छुट्टी भाबरे राज्य सरकार घोषणा करछन्ती। या पूर्वरु रथयात्रा पई आसंता 8 तारिख बैंक कोर्ट छुट्टी घोषणा करथिले राज्य सरकार। एही दिन राज्य सरकार को समस्त विभागीय कार्यालय बंद रहिबो। यासह राजस्व मजिस्ट्रेट कोर्ट भी बंद रहिबो। राज्य सरकार समस्त बैंक मध्ये बंद रखिबे बोली मुख्यमंत्री घोषणा करछन्ती। खबर नंबर 4 कृषकଙ୍କ ପାଇଁ राज्य सरकार को बड़ घोषणा। प्रधानमंत्री किसान योजना शामिल हबो। योग्य कालिया हिताधिकारी चाषी आय वृद्धि ପାଇଁ समृद्ध कृषिको नीति को तुरंत कार्यकारी करबा उपरे गुरुत्व दिया जायछि। कृषि भाबरे समीक्षा बैठक परे एनै सूचना दैछन्ती मुख्यमंत्री। सेपरि चाषीଙ୍କ ପାଇଁ राज्य प्रतिष्ठा हब 58टी शीतल भंडार। सब डिविजन स्तर रे शीतल भंडार प्रतिष्ठा कराजिबो। चाषीଙ୍କ आय वृद्धि ପାଇଁ समृद्ध कृषि नीति को तुरंत लागू करबा निर्देश दैछन्ती मुख्यमंत्री। खबर नंबर 5 राजधानी भुवनेश्वर रे पहुंचिसंती महामहिम राष्ट्रपति। 4 दिनिया ओडिशा गस्त रे ओडिशा आछिसंती महामहिम राष्ट्रपति। भारतीय वायुसेना एक स्वतंत्र विमान जुगे राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू भुवनेश्वर रे पाद थापिसंती। गतकाली उत्कलमणि गोपबंधु श्रद्धावार्षिक रे जुग दैथिले। या परे राजभवन रे रात्रि यापन करथिले। आज पुरी रथयात्रा रे शामिल हवा नै राष्ट्रपति कार्यसूची रहिछि।